नमस्ते ससीरकाल राम राम जी अब मेरा नाम देव दक्ष है तुझरा गौर फरम्याईएगा कुछ नजमें जो चिराग जला तेरी महबबत के उजालों में अब तो बचता है अंधेरों के सवालों से जब बे इंतहा महबबत ही हमसे खफाती तो वफाओं का क्या सिला हमसे वफा करने का तेरे पैरों की मदोहसी ने जाम पिला दिया इन गलियों को अब तो रास्तों में पड़े कंकरवी फूल बन जाती है सुना है मैंने तुने मेरी महबबत पर कीचड उचाला है कोई लड़की है बीच पे जा रही है तो वो पानी से खेल रही है तो उस बारे में समुद्र और जो जन्ना है वो क्या कह रहा है तरह सुनिए उस जन्ने की बेबा की आज इत्रा नहीं रही वो किस खामोसी से अपना सामना करे बताती जा तेरे पेरों को भीगता हुआ देख लहरे रुक्सी गई है अब साहिल किस से गिला करे बताती जा खेल गई तू इन उचलती उई धराओं से खेल खेल मैं क्यूं तू अपना बोलकर चली गई बताती जा कभी परिंदों का भी था एक मैं ठिकाना आज उस ठिकाने को क्यूं सहरा बना कर चली गई बताती जा जे जो लड़कियां चलती है ना रस्तों में गलियों में तो उसके उपर है कभी उन डगमाती जुल्फों से भी पूछ लो किसका नाम लेकर बार-बार कानों में फुस्पुसा रही है कभी उस दुपट्टे के बारे में भी सोच लो कभी उस दुपट्टे के बारे में भी सोच लो क्यूं वो बार बार हवाओं को वो नाम बताय जा रहा है कभी उन जुमकों की भी सुलो कभी उन जुमकों की भी सुलो क्यूं वो उलते डुलते उसके नाम का गाना गा रहे हैं। कभी मौका मिले तो खुद से एक सवाल कर लो, क्यूं तुम मुझे बार-बार देखकर भी अंदेखा कर देती हो। एक गजल है, जरह गौर फर्माईएगा, तेरे नैनों की ख्वायसों से चुपते जाते कहां, गर्दिसों के वक्त गुजारिस मांगने जाते कहां। यूँ तो उलज गए हम तेरी आँखों का सपना बनकर, तेरी खोई यादों का सिलसला लेते जाते कहां। सायद, सायद तेरे आने से खुल सके ये भेद की नगरी, हैरान है कि बातों का नगमा करने जाते कहां। तेरा हाथ कल तक मेरे हाथ से वादा कर रहा था, अब उन हाथों की लकीरों से बच कर जाते कहां। आज से के अपनी महभूब के लिए कत लिख रहा है, तो जरा गौर्ड फरमाएए। महभबत के रंग से रंगा था ये पैगाम, दफना दी इबादत वाली से आई कब्र का पता देकर। भेज दिया कबूतर रंगे महभबत का पैगाम लेकर, भेज दिया कबूतर रंगे महभबत का पैगाम लेकर, लोट तो आएं हैं, मगर एक और कब्र का पता लेकर। जे जिन्दिगी के ऊपर है, तो गोर फरम, सोचती हैं न कि जिन्दिगी बहुत लंबी है, बड़ी है, कुछ करेंगे ये करेंगे, तो उसके वारे में, सोचा था धागे की तरह जिन्दिगी की डोर बहुत लंबी है, सोचा था धागे की तरह जिन्दिगी की डोर बहुत जब सुई में धगा प्रोया तो कहानी या दूरी रह गई जे गाउं में होता है ना सब इडस्या करते हैं और जो सहर होता है वो हमेशा धोकेवाजी तो सहर और गाउं के लिए फरेब की नगरी और छलवरा सहर जब नजरों ने गबाई दी तो छूट गई विश्वास की लहर जे उन दोस्तों के लिए जो कहते हैं रात के बारवजे आएंगे ये करेंगे वो करेंगे तो उसके उपर है एक गुरूर बरावादा और स्वार्थ का लहजा जब समय ने आंका तो उतर गया उम्मीदों का कर जब अपनों के लिए फैमली जो अपने होते हैं आँखों का मंजर और सीने में खंजर जब अपनों से सजाजा आसे आना तो फिर क्यों कर दिया बंजर ये वक्त के लिए खुदा के लिए वक्त का सितम और दबे असकों का भरम वक्त का सितम और दबे असकों का भरम जब खुद से खुद का खुद से वास्ता हुआ तो खुदा से मांगा रहे हैं झाल झाल